अदनान वाटर टैंक लेकर आए हैं 6 लेयर वाटर टैंक्स, जिस पर दे रहे हैं 25 साल की गारंटी। अदनान वाटर टैंक, सेफ एंड हेल्दी वाटर स्टोरेज सोल्यूशन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आइए नजर डालते हैं आज के अहम खबरों पर। सबसे पहली खबर आज हम आपको बताने जा रहे हैं जो कि हमारे राजा सिंह को लेकर है। बहरहाल आज ये खबर बताने से पहले मैं जो है आपको एक शेर सुनाता चलूं। लम्हों ने खता की, सदियों ने सजा पाई। लम्हों ने खता की, सदियों ने सजा पाई। तो बहरहाल जो है हमारे नवाब कुछ ऐसे गलतियां कर कर दुनिया से रुखसत हो गए, जिसकी सज़ा हमें आज भुगतनी पड़ रही है। चंद थोड़े बहुत गलतियां जो है लम्हों की गलती कर कर चले गए, लेकिन जो है कुछ ऐसे लोग दुनिया में हैं जो खासकर मुसलमानों के दुश्मन बने हुए हैं। तो बहरहाल वो कहावत है ना कि हमारी बिल्ली हमी से मियाऊं। तो बहरहाल हम भी समझते हैं कि भाई हमारी बिल्ली है, हमी को मियाँ बोल रही है, बर्दाश्त कर लेना पड़ता है। तो आइए नाज़रीन बढ़ते हैं आज की खबर की ओर। आज की हमारी ये खबर है उत्तर प्रदेश के इलेक्शन को लेकर। हालिया में गोशा महल के एमएलए राजा सिंह ने अपना एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि उत्तर प्रदेश में इलेक्शन चल रहा है, फर्स्ट फेज और सेकेंड फेज की पोलिंग हो चुकी है, लेकिन कुछ फेसों पर अच्छी भारी मात्रा में पोलिंग हुई है। जो योगी जी को पसंद नहीं करते वो लोग बाहर निकलकर ज्यादातर वोट डाले हैं योगी जी को हराने के लिए। इस तरह से कहना है गोशा महल के एमएलए राजा सिंह का। तो बहरहाल वहीं पर जो है अभी दूसरे फेज बाकी है। दूसरे फेज में इलेक्शन होने वाला है। हिंदू भाइयों से इन्होंने रिक्वेस्ट की है कि आप सभी बाहर निकले और योगी जी को वोट डालें, और जो योगी जी को वोट नहीं डालेंगे तो इन्होंने खुले अल्फाजों में धमकी दी है। अगर योगी जी को वोट नहीं डालेंगे तो हजारों की तादाद में जेसीबी और बिल्डोजर तैयार है। अब आपको पता है कि जेसीबी और बिल्डोजर किस में काम आता है, किस चीज़ में काम आता है। वैसे जो बोल रहे हैं उनको भी संभल कर रहना चाहिए। जेसीबी और बिल्डोजर कहीं पलटकर कहीं और ना चला जाए। तो बहरहाल जो भी हो, राजा सिंह ने क्या कहा था, फिर उसके बाद जो है इलेक्शन कमीशन ने उनके खिलाफ क्या कहा, उनके खिलाफ केस दर्ज करने का ऑर्डर जारी किया है। तो इसकी तफसीलात मैं आपको बताता चलूँ। इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर हल्के असेंबली गोशा महल के एमएलए राजा सिंह के खिलाफ पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है, यानी मंगलहाट पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है। मंगलहाट पुलिस ने मुख्तलिफ दफात के तहत राजा सिंह के खिलाफ केस दर्ज कर लिया। ये बात इंस्पेक्टर पुलिस रवि कुमार ने बताई। राजा सिंह ने एक वीडियो मैसेज जारी करते हुए वजीर आला उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ को वोट ना देने वालों को धमकी दी थी। यही धमकी थी जो मैंने अभी आपको सुनाया कि योगी जी ने जो है हजारों की तादाद में जेसीबी और बिल्डोजर बुलाए हैं। जो कोई योगी जी को वोट नहीं देगा उनके घर पर बिल्डोजर चल जाएंगे। वाह क्या गुंडागर्दी है, और कितनी खुले आम ये गुंडागर्दी कर रहे हैं। लीडर हो तो शायद ऐसा हो, क्योंकि आजकल तो जो है शरीफों का जमाना है नहीं, यही गंजटियों का और गुंडों का दौर चल रहा है हमारे देश में। तो बहरहाल इलेक्शन कमीशन ने बड़ा ही बेहतरीन कारनामा दिया है यह ऑर्डर देकर। तो बहरहाल दफात के तहत केस तो दर्ज कर लिया गया। अब देखने वाली बात होगी कि कोर्ट इनके खिलाफ क्या फैसला लेता है। तो ये थी हमारी आज की खुसूसी खबर। As per the orders of State Election Commission, యూపీలో జరుగుతున్నటువంటి ప్రస్తుత అసెంబ్లీ ఎన్నికల్లో గోషామహల్ ఎమ్మెల్యే రాజాసింగ్ గారు ఉద్యోగపూరితమైనటువంటి స్పీచ్ ఇచ్చి ఓటర్లను భయపెట్టాడనే ఫిర్యాదు మేరకు మంగళాడ్ పోలీస్ స్టేషన్లో కేసు రిజిస్టర్ చేసినాం. దానిపైన ఇన్వెస్టిగేషన్ 505 Clause 2 171 CF 123 125 people representative of people. गाजी किडनी सेंटर एंड मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल गुर्दे और बवासीर के इलाज का 40 साल मशहूर हॉस्पिटल, जहां हजारों पेशेंट्स क्योर हो चुके हैं। डॉक्टर हुसैनी इंटरनेशनल नेशनल अवार्ड विनर और दूसरे डॉक्टर्स और लेडी डॉक्टर्स की जेर खिदमत गुर्दे के तमाम अमराज का मुकम्मल ट्रीटमेंट किया जा रहा है। गुर्दे
फेल हो चुके हों, डायलिसिस करवा रहे हों, याद रखिए डायलिसिस कोई इलाज नहीं, इससे 1% भी गुर्दे रिकवर नहीं होते। हाँ, डायलिसिस टेम्पररी रिलीफ दे सकता है, लेकिन हमारे ट्रीटमेंट से गुर्दे फिर से फंक्शन में आ सकते हैं। गुर्दे श्रिंक हो गए हों या सिस्ट हो, गुर्दे की पथरी हो, कैसी भी गुर्दे की तकलीफ हो, या पाइल्स यानी बवासीर, चाहे ब्लीडिंग हो या कोम, बगैर ऑपरेशन मुकम्मल क्योर ट्रीटमेंट का एक ही सेंटर, गाजी किडनी सेंटर, DLRL मेन रोड, अपोजिट विकास हाई स्कूल, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। सेल 9966930824 या 9391326261।